तो आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वावेल ओ। लास्ट में ओ टी आएगा तो बोलेंगे ऑट। सी ओ टी कॉट। डी ओ टी डॉट। जी ओ टी गॉट। एच ओ टी हॉट। एल ओ टी लॉट। एन ओ टी नॉट। पी ओ टी पॉट। बी एल ओ टी ब्लॉट। के एन ओ टी नॉट। पी एल ओ टी प्लॉट। एस ओ टी शॉर्ट। एस पी ओ टी स्पॉट। लास्ट में ओ पी आएगा तो बोलेंगे ऑप। सी ओ पी कॉप। डी आर ओ पी ड्रॉप। एफ एल ओ पी फ्लॉप। पी ओ पी पॉप। एच ओ पी हॉप। एल ओ पी लॉप। एम ओ पी मॉप। पी एल ओ पी प्लॉप। एस टी ओ पी स्टॉप। सी आर ओ पी क्रॉप। एस एच ओ पी शॉप। एस एल ओ पी स्लोप। टी ओ पी टॉप। ठीक है। लास्ट में ओ सी के आएगा तो बोलेंगे ऑक। ठीक है। बी एल ओ सी के ब्लॉक। सी एल ओ सी के क्लॉक। डी ओ सी के डॉक। एफ एल ओ सी के फ्लॉक। एच ओ सी के हॉक। जे ओ सी के जॉक। एल ओ सी के लॉक। एम ओ सी के मॉक। एस ओ सी के शॉक। एस टी ओ सी के स्टॉक। आर ओ सी के रॉक। ठीक है। लास्ट में ओ बी आएगा तो बोलेंगे ऑब। ठीक है। सी ओ बी कॉब। एफ ओ बी हॉब। एच ओ बी हॉब। जे ओ बी जॉब। एम ओ बी मॉब। आर ओ बी रॉब। एस ओ बी सॉब। एल ओ बी लॉब। ठीक है। लास्ट में ओ जी आएगा तो बोलेंगे ऑग।
BLOG ब्लॉग, COG कॉग, DOG डॉग, FOG फॉग, HOG हॉग, JOG जॉग, LOG लॉग। ठीक है, लास्ट में OY आएगा तो बोलेंगे ऑय। ठीक है, BOY बॉय, COY क्वाय, JOY जॉय, SOY स्वाय, ALLOY अलवाय, TOY टॉय। ठीक है, लास्ट में OOT आएगा तो बोलेंगे ऊट, BOOT बूट, COOT कूट, HOOT हूट, LOOT लूट, MOOT मूट, ROOT रूट। ठीक है, सभी बच्चे इस वीडियो को अच्छी तरह से देखेंगे और डेली इस वीडियो से प्रैक्टिस करेंगे। इसके पहले की वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में पहले से मौजूद हैं, आप उन्हें वहां से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।